नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मिलन। आप देख रहे हो जस्ट लायन। बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे कोरेक्स सिरप के फ़ायदे, कोडीन सिरप के फ़ायदे, कोरेक्स सिरप के यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और उसे लेने से पहले कौन कौन से प्रिकॉशन रखने हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा मेरे पास कोरेक्स सिरप, मतलब ये कोडिस्टार सिरप है। ये मैनकाइंड कंपनी बनाता है। कोरेक्स सिरप आता है उसके जैसा ही सेम आता है, और वो फाइज़र कंपनी बनाता है। दोनों में सेम कंटेंट रहता है, कोडिन फॉस्फेट और क्लोरफेनिरेमाइन। ये कोरेक्स सिरप है, उसमें कोडिन फॉस्फेट 10 मिलीग्राम रहता है और क्लोरफेनिरेमाइन मेलेट होता है, वो 4 मिलीग्राम रहता है। ठीक है, हम इसके प्राइस की बात करें तो ये कोडिस्टार सिरप है, ये कोरेक्स सिरप होता है वो 100 ml की बोतल का 98 रुपये प्राइस है। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 100 ml बोतल 98 रुपीज़। ये कोडिस्टार सिरप है। कोरेक्स सिरप का प्राइस तकरीबन 105-106 रुपये के आसपास रहता है। ठीक है, तो दोस्तों अब हम जानते हैं ये कोरेक्स सिरप के फ़ायदे। तो इसमें दो कंटेंट है। सबसे पहले देखते हैं हम कोडिन फॉस्फेट, जो 10 मिलीग्राम मौजूद रहता है। दोस्तों ये कोरेक्स सिरप का मेन यूज़ है वो है खांसी के लिए, ड्राई कफ के लिए। जिसको बहुत ज़्यादा खांसी आती है, ड्राई कफ हो जाता है, खांसी बंद ही नहीं होती है, लगातार खांसी आती है, उसके लिए होता है। ठीक है, तो ये किसकी वजह से होता है? इसमें जो कंटेंट है कोडिन फॉस्फेट, ये कोडिन फॉस्फेट है वो क्या करता है, वो कफ सप्रेसेंट है। हमारे दिमाग में, हमारे ब्रेन में एक सेंटर रहता है जिसे कफ सप्रेसेंट सेंटर कहते हैं, कफ सेंटर कहते हैं, हमारे दिमाग में रहता है, उसकी वजह से कफ प्रोड्यूस होता है। तो ये कोडिन फॉस्फेट है वो कफ सेंटर को सप्रेस कर देता है, उसे दबा देता है, उसकी वजह से ड्राई कफ निकलना बंद हो जाते हैं और खांसी रुक जाती है। ठीक है, तुरंत इमीडिएटली रुक जाती है। बहुत ही पावरफुल दवाई है कोडिन फॉस्फेट। और अब दूसरा कंटेंट है वो है क्लोरफेनिरेमाइन मेलेट। तो क्लोरफेनिरेमाइन मेलेट कितना 4 mg है। वो क्या करता है, वो भी खांसी में ही यूज़ होता है, सर्दी में यूज़ होता है। वो एंटी एलर्जिक है, मतलब जो हमारे बॉडी में हिस्टामिन नाम का केमिकल रिलीज़ होता है, जिसकी वजह से हिस्टामिन की वजह से, एलर्जी की वजह से हमें खांसी हो जाती है, सर्दी हो जाती है। तो ये हिस्टामिन केमिकल को ब्लॉक कर देता है, उसे ओपोज करता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि खांसी रुक जाती है और सर्दी भी कम हो जाती है। ठीक है, तो ये मेन यूजेस है ये कोरेक्स सिरप के, कोडिन सिरप के, कि वो कफ सप्रेसेंट में यूज़ होता है और खांसी में और ड्राई कफ में यूज़ होता है। ठीक है, अब दोस्तों हम इसके कुछ मिस यूज़ के बारे में बात करते हैं। तो ये कोडिस्टार क्या है, ये कोडिन है वो एक ओपियम अल्केलॉइड है जो नशे के लिए यूज़ होता है। इसीलिए हमारी गवर्नमेंट ने ये कोरेक्स सिरप पे पाबंदी लगा दी है, प्रतिबंध लगा दी है कि बिना डॉक्टर की चिट्ठी के, प्रिस्क्रिप्शन के आप कहीं से भी ये परचेस नहीं कर सकते हैं। कहीं भी मेडिकल शॉप से या किसी केमिस्ट शॉप से आपको ये मिलेगा नहीं, बिना डॉक्टर अगर आपको प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे तो। ठीक है, क्योंकि इसका मिस यूज़ होता है, नशे के लिए यूज़ होते हैं। जो लोग नशा करते हैं, कोडिन का नशा करते हैं, फिर हेरोइन का नशा करते हैं, ठीक है, तो वो लोग ये कोरेक्स सिरप पूरा का पूरा पी जाते हैं और उसकी वजह से वो उसे नशा होता है। ठीक है, तो इसीलिए इस पर पाबंदी लगा दी गई है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम कोरेक्स सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो ये कोरेक्स सिरप का क्या साइड इफ़ेक्ट है? तो इसका सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट है स्लीपनेस, इसे पीने से नींद आती है। और दूसरा उसका सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट है वो है कॉन्स्टिपेशन। जो लोग लगातार कोरेक्स सिरप का सेवन करते हैं, कोडिन सिरप का सेवन करते हैं, उन्हें कॉन्स्टिपेशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, कब्ज हो जाती है। ठीक है, और तीसरा उसका साइड इफ़ेक्ट है कि उससे सांस लेने में तकलीफ़ होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, मतलब रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होते हैं। जो लोग लगातार कोरेक्स सिरप का सेवन करते हैं, कोडिन सिरप का ये यूज़ करते हैं, उसको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होता है। ठीक है, और चौथा उसका साइड इफ़ेक्ट है वो है स्वेटिंग, मतलब पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है। तो ये साइड इफ़ेक्ट है
कोरेक्स सिरप के, तो आप इसे बिना डॉक्टर के सलाह के कभी यूज़ मत कीजिएगा। और अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही हो और बहुत सारी दवाइयाँ की हो फिर भी आपको खांसी बंद नहीं हो रही हो, तो आप डॉक्टर को सजेस्ट कर सकते हैं कि क्या हम ये कोरेक्स सिरप ले सकते हैं। तो अगर आपको डॉक्टर आपको देख के बोलेंगे तो ये आप ले सकते हैं, ठीक है। और ये कोरेक्स सिरप है, आप लगातार बहुत दिनों तक यूज़ करते हैं तो आपको इसकी हैबिट हो जाएगी, एडिक्शन हो जाएगी, आदत हो जाएगी, क्योंकि इससे नशा होता है ये, ठीक है। तो कि आप जब भी इसे ले या 3 या 4 दिन से अधिक दिन मत लें, ठीक है। अब इसके हम डोज के बारे में जब बात करते हैं तो कोरेक्स सिरप का डोज है एडल्ट के लिए जो अबाउट 12 ईयर्स पर्सन है उनके लिए तीनों टाइम 10 ml 10 ml कोरेक्स सिरप तीनों टाइम लेना खांसी के लिए, ठीक है। तो ये उसके डोसेज के बारे में बात है दोस्तों। तो ये थी जानकारी कोडीन सिरप के फ़ायदे, कोरेक्स सिरप के फ़ायदे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल ओजस लाइन को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।